प्रकृति में बहुत जाना चाहिए। हमें ऐसी जगहों पे प्रकृति के साथ बहुत समय बिताना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। समुद्र के पास चले जाओ, जहाँ पे एकदम आपको विशालता दिखाई देगी। पहाड़ों के पास जाओ, झरनों के पास जाओ। चेंज ऑफ वेदर हमारे लिए ज़रूरी है, फ्रेशनेस लेकर आता है, शरीर में अच्छा लगता है, मन को भी अच्छा लगता है। ये चीज़ें हमारे लिए हेल्दी है, माइंड के लिए हेल्दी है। और सर्टेन मेडिटेशन जिसमें हमें बोला भी हुआ है, आप आसमान की ओर देखकर आप अपनी बातें करो, उच्च कोटि वाली आपको आशीर्वाद रिटर्न में मैनिफेस्ट होकर मल्टीफोल्ड टाइम्स आपको मिलेगा।